रशिया के कैमचिटका कोस्ट पर आया है एक मैसिव 8.8 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक, जिसके बाद जापान, हवाई और यूएस वेस्ट कोस्ट पर सुनामी अलर्ट भी जारी कर दिए गए हैं। जापान ने 1.9 मिलियन लोगों को इवैक्यूएट किया है। इसका एपिसेंटर था द पैसिफिक ओशन में, सिर्फ 20 किलोमीटर डेप्थ पर। सिवेरो कुरिस्की में इसके बाद 4 मीटर तक की सुनामी वेव भी रिकॉर्ड की गई। ये सबसे पावरफुल ट्रिमोर है इस रीजन में सिंस 1952 और कहा यह भी जा रहा है कि इसके आफ्टर शॉक्स अभी भी चल रहे हैं।